ये प्लेटिंग के अंदर बोर्ड लगाए थे हमने सॉकेट वाले जो हीटरों के लिए सर। इनमें क्या है, ये होल खुले के कारण इनमें वाष्प बन जाती है अंदर नमी। नमी बन के और ये ब्लास्ट हो जाते हैं ऐसे। आप क्या करें, एमसीबी कहाँ दिखाई? लगा है, ये एमसीबी लगाऊंगा मैं डिब्बे में डाल के पीवीसी वाले में। ये जो अभी हम लाए हैं वो वाली ना? हाँ, ये दो तो ये हैं जो हम ले गए हैं कि ये रखी, ये 3 एमसीबी लगा देंगे इनकी जगह। ठीक है। तो इसमें फ्यूम तो इसमें भी जाएगा? इसमें तार नीचे निकल जाएंगे ना, खाली ऑन ऑफ की रहेगी, ये डिब्बा बंद हो जाएगा। ये होल खुले है ना इनके, ये होल खुलने के कारण फ्यूम जाती है इसमें।